बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ साजिद सुल्तान फ्रॉम कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स, बहरिया टाउन, कराची। अभी इस वक्त मैं मौजूद हूँ कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स के बनने वाले एक बहुत मुनफरद और बहुत ज़बरदस्त प्रोजेक्ट की साइट के ऊपर, उनके साइट ऑफिस पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ, जहाँ पर 24/7 काम को सुपरवाइज़ किया जा रहा है। इंजीनियर्स की टीम है, सेल्स टीम है, जो कि इस पूरे काम को ऑब्ज़र्व कर रही है और देख रही है और उस काम की को यकीनी बना रही है। जैसे कि आपको बताता चलूँ कि जो टेक मॉल है उसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुकी है। आज हम उस टेक मॉल के प्रोजेक्ट साइट का विज़िट करेंगे और फिज़िकली जाके एग्जामिन करेंगे, देखेंगे कि कितना काम हो चुका है, इस वक्त काम किस स्टेज के ऊपर पहुंच चुका है। ओके जी, जिस तरह से आप यहां पे देख सकते हैं टेक मॉल की जो कंस्ट्रक्शन साइट है, इनका यहाँ पर गोडाउन वगैरह सारा कुछ यहाँ पे बन चुका है। यहाँ पे स्टील जैसे आप देख सकते हैं, गर्डर्स देख सकते हैं, कंस्ट्रक्शन मटेरियल, शीट्स हो गई, जॉइंट्स हो गए, जितनी भी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इस प्रोजेक्ट में जो चीज़ें इस्तेमाल होनी है, जो मटेरियल इस्तेमाल होना है, वो जो है यहाँ पर पहुँच चुका है। और जैसे कि आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं, लेबर भी काम कर रही है और लेबर जो है डे नाइट जितने भी इनको जो है टाइम अवेलेबल होता है, इस प्रोजेक्ट के ऊपर ज़ोरों शोर से काम जारी है। उसकी वजह यह है कि कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स जिस तरह से अपना पहला प्रोजेक्ट लिबर्टी रेजिडेंशिया के ऊपर अपने प्रॉमिस किए हुए टाइम से जो है उससे भी पहले जो है उसको डिलीवर करने का अज़म किए हुए हैं, तो इंशाल्लाह टेक मॉल के काम को भी जल्द अज जल्द कंप्लीशन की तरफ बढ़ाएंगे। जी, तो इस वक्त जो है मैं जो कंस्ट्रक्शन साइट है टेक मॉल की, फ़िज़िकली मैं वहाँ पर आ चुका हूँ। ये बेसमेंट के लिए आप जैसे कि देख सकते हैं डिगिंग हो चुकी है और डिगिंग के बाद लीन का काम भी कंप्लीट हो चुका है। और जैसे कि आप मेरे बैकग्राउंड में देख रहे हैं कि लेबर जो है राफ्ट की तैयारी करी है, बहुत जल्द इसका फाउंडेशन राफ्ट रेडी होगा और इसके बाद बेसमेंट और नेक्स्ट स्टेप की तरफ हम मूव करते जाएंगे। सो इंशाल्लाह जो है कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स, इसकी जो प्रोफेशनल कंस्ट्रक्शन की टीम है वो इसको टाइमली डिलीवर करने में कामयाब होगी। और जैसा कि क्लाइंट्स के साथ प्रॉमिस किया गया है, तो इसको हम कंप्लीशन टाइमली डिलीवर करने की तरफ हम मूव करेंगे। थैंक यू सो मच।